डिसेप्शन आइलैंड अंटार्कटिका के कोने पर है, एक बड़े से अक्षर के आकार का। ये कोई इत्तेफाक नहीं है, ये असल में एक वोल्केनो है और समंदर ने इसके बीच के हिस्से को भर दिया है, जिससे पोर्ट फॉस्टर नाम का एक बहुत बड़ा नेचुरल हार्बर बन गया है। जहाज इस खाड़ी में भरे रहते थे, वेलर्स यहाँ फॉर्चून के पीछे आते थे और पुरानी फैक्ट्रीज और डरावने खंडहर छोड़ गए। आज ये आइलैंड शांत है, कभी कभी काली रेत वाले बीचेस से भाप निकलती है, जो इस बात की याद दिलाती है कि अंदर का वोल्केनो अभी भी जिंदा है। अंतरिक्ष से आइलैंड का सीधा पूर्वी तट और परफेक्ट कर्व अंतहीन सफेद रंग के सामने अलग से दिखते हैं।